आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अगर आपके जियो फ़ोन नेक्स्ट में यहाँ पर आवाज़ नहीं आ रही है, चाहे आप कोई ऑडियो या फिर वीडियो प्ले कर रहे हैं, या फिर अगर आपके फ़ोन में कोई कॉल आ रहा है तो आपको यहाँ पर उसकी आवाज़ नहीं आती है, तो ये प्रॉब्लम आप कैसे ठीक कर सकते हैं इस जियो फ़ोन नेक्स्ट में, आइए आज की इस वीडियो में जानते हैं। यहाँ पर आपको इसके लिए अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना है। सेटिंग्स में आने के बाद नीचे स्क्रॉल करने पर आपको मिलेगा साउंड का ऑप्शन। साउंड पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर चेक करना है, अगर आपका वॉल्यूम यहाँ से कम है, आपने कम कर रखा होगा यहाँ से इस टाइप से, तो यहाँ पर इस टाइप से वॉल्यूम को इंक्रीज कर लीजिए। तो सारा वॉल्यूम यहाँ पर आप इस टाइप से सारे वॉल्यूम इस टाइप से आप इंक्रीज कर लीजिए, यानी कि फुल कर दीजिए। उसके बाद नीचे आपको एक ऑप्शन मिलेगा फ़ोन रिंगटोन, इस पर क्लिक करके अगर आपका ऊपर नन सेलेक्ट है तो कोई रिंगटोन सेलेक्ट करके ओके करिए। उसके बाद यहाँ पर एडवांस का ऑप्शन आएगा, एडवांस पर क्लिक करिए और क्लिक करने के बाद आपको नीचे मिलेगा डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड, इस पर क्लिक करके अगर आपका ऊपर नन सेलेक्ट होगा तो अपना कोई साउंड सेलेक्ट करके ओके कर दीजिए। सेम आपको अलार्म के लिए नन अगर आपका सेलेक्ट है तो कोई रिंगटोन सेलेक्ट करके ओके करिए। और यहाँ पर ये सब सेटिंग्स करने के बाद आप अपने फ़ोन के पावर बटन को प्रेस करके रखिए और उसके बाद राइट साइड में रीस्टार्ट का ऑप्शन आएगा, इस पर क्लिक करके अपने फ़ोन को रीस्टार्ट कर लीजिए और उसके बाद आपकी प्रॉब्लम ठीक हो जाएगी। और यहाँ पर उसके बाद भी अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है, आपके फ़ोन से आवाज़ नहीं आ रही है, तो आपको चेक कराना है कि अगर आपके फ़ोन में कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम है तो आप अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर यानी कि जियो के सर्विस सेंटर या फिर कहीं अपने फ़ोन को चेक करा सकते हैं। हो सकता है कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम होगी, इस वजह से आपको ये प्रॉब्लम आ रही है। उसके बाद भी अगर आपको प्रॉब्लम आ रही है तो यहाँ पर चांसेस हैं कि आपके फ़ोन में कोई हार्डवेयर प्रॉब्लम है, तो यहाँ पर आपको अपने फ़ोन को चेक करा लेना है अपने फ़ोन के सर्विस सेंटर पर, यानी कि जियो के सर्विस सेंटर पर। वहाँ पर आप अपनी प्रॉब्लम ठीक करा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।